हाय, लेट्स सी व्हाट आई ईट इन अ डे। तो ब्रेकफास्ट में मैंने खाई थी भिंडी की सब्जी, रोटी और साथ में ली थी मैंने चाय। और जब मैं नाश्ता कर लेती हूँ उसके बाद में मुझे बहुत ही ज़्यादा एनर्जी आ जाती है। तो मम्मी धुलती जा रही थी कपड़े और मैंने फिर से डाल दिए थे कपड़े। ये पुरानी क्लिप मैंने लगा दी है, पर इसके बाद मैंने कपड़े ही सुखाने डाले थे और हम कपड़े सुखा करके बाहर से आए ही थे कि तुरंत उसके बाद में बारिश शुरू हो गई। इसमें शायद आपको पता नहीं लग रहा होगा, पर बहुत तेज़ बारिश हो रही थी और बारिश में तो मन करता है कि कुछ अच्छा खाते रहो। उसी के चक्कर में मम्मी ने बनाई थी दाल मखनी। इसमें मम्मी ने डाला था खूब सारा मक्खन और जैसे ही प्लेट में चावल आया मैंने तुरंत खाना शुरू कर दिया। और अब हम आ जाते हैं डिनर पर। डिनर में मम्मी ने बनाई थी आलू घुइयाँ की सब्ज़ी, मैंने बनाई थी रोटी और रायता। पहले मुझे घुइयाँ की सब्ज़ी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती थी, और जब से मैं उसके अंदर नींबू डाल के थोड़ा सा खाने लगी हूँ तब से बहुत ज़्यादा टेस्टी लगने लगी है। और रायता तो ऑल टाइम फेवरेट है ही।